हमें भी पटा लो। क्या माल है यार। ओए मैं तो लट्टू हो गया। बिल्ला छमिया की यादों में लुंड होता है। अच्छा। तभी कच्ची कली को देखकर बिल्ला पानी पानी हो जाता है। बाल बाल बच गया रे देवा। तुम मुझे छोड़ के मत जाना, मैं तुम्हारे बिना रह नहीं पाऊंगा बाबू। जैसे तैसे करके बिल्ला छमिया को पटा लेता है और रेस्टोरेंट में पहुंचते ही बिल्ला कंगाली की ओर बढ़ने लगता है। जूस पिला दो। अरे बाप रे, क्या कर रहे हो तुम? मौसम्बी का। तभी चूहा भी इससे खाने को मांगता है। ये देना। आंट भात खाओगे मेरा?